अब पॉपकॉर्न बनाना हुआ और भी आसान। आपके लिए लाए हैं ऑयल फ्री पॉपकॉर्न मेकर मशीन, जो बिना तेल के टेस्टी पॉपकॉर्न बनाता है। बस कॉर्न डालिए, मशीन चलाएं और सिर्फ कुछ ही मिनट्स में पॉपकॉर्न रेडी। हेल्थी और ऑयल फ्री पॉपकॉर्न बिना गिल्ट के एंजॉय करें। सुपर फास्ट परफॉर्मेंस, 2 से 3 मिनट में गर्मा गर्म पॉपकॉर्न। सेफ और इजी टू यूज़, बच्चों के लिए भी बिल्कुल परफेक्ट। मूवी नाइट हो या छोटी भूख, ये पॉपकॉर्न मेकर हर घर के लिए मस्ट हैव है। ऑर्डर करने के लिए विजिट करें www.shishuonline.com।